वालेकुम गाइस। तो अभी एक नया वीडियो लेके आया। ये एक्सबॉक्स है। ये एक्सबॉक्स ये HDMI केबल लगाया। ये HDMI अंदर है, ये उठा के ये बहुत वो करके ये बहुत मुश्किल करके ये लगाया। HDMI ये पोर्ट लगाया, ये ख़राब हो गया था। ये वाला देखो, ये वाला जो HDMI था वो ख़राब हो गया था, ये अंदर से ख़राब हो गया। अभी मैं नया लगाया। अभी देखो ये मैं नया लगाया। ये खोलने के लिए कितना मुश्किल हुआ, आप लोग फिटिंग करने का टाइम में अभी मालूम पड़ेगा। तो देखो गाइस, अभी हम फिटिंग करता है, ये लगा दिया। तो अभी मैं लगाने का बाद अभी फिटिंग कर रहा है। फिटिंग करके मैं सोचा क्या एक वीडियो बना लो, ये फिटिंग करने का वही है। तो आप लोग देखो मैं फ़िटिंग कैसे करता है। तो आप लोग पहला बात है, मेरा चैनल को सब्सक्राइब करो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। आप लोग कुछ ना कुछ तो सीखने को मिलेगा। तो मैं अभी फिटिंग कर रहा है। ये डबल टैप लगा रहा है। ये पहला भी टैप था, ये जल गया। ये एक बॉक्स है। आप लोग भी कर सकता है। जो आदमी लोग मोबाइल का काम करता है, ये भी वो HDMI केबल लगा सकता है। इतना कोई टेंशन का बात नहीं है। अभी क्या ये वाला लगाएगा। ये लगाने का कितना मुश्किल हो रहा है देखो, खुलने के लिए तो और ज़्यादा मुश्किल हुआ। ये बहुत टाइम तो खुला। मैं आप लोगों को पूरा वीडियो दिखाएगा तो ये आप लोग भी ये पागल हो जाता था। ये हम अभी फिटिंग करने का टाइम में पूरा वीडियो बना लो, मैं सोच रहा है ये अच्छा हो जाएगा, आप लोगों के लिए भी वो अच्छा हो जाएगा। तो मैं अभी फिट कर रहा है। थोड़ा ऐसे बस खाना ये हमारे लिए खाना लेके आया। काम कर रहा है, काम करते करते थक गया इसीलिए। अभी पिक कर रहा है, मैं देखने का कैसे पिक कर रहा है। गैस तो आप लोग भी यो ऐसा करके करके करो। कोई भी काम जानता है ये इंटरनेट में छोड़ा दो, हम लोग भी सीखेगा, आप लोग भी सीखने का। ये ऐसा सीखने का क्यों हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा बोला। देखो अल्लाह ने बोला तुमको जो चीज़ मालूम है वो चीज़ पूरा आदमी को फैला दो। ये सिखाने का, लाजिम आदमी लोग को सिखाने का। ओके गाइस। तो अभी देखो मैं मेरे को तो जितना मालूम है मैं इतना आप लोगों को मैं दिखा रहा हूँ।
बॉक्स है। तो गाइस अभी मैं ये फिट कर दिया। अभी फिट करने के लिए कितना टाइम लगता है, क्या क्या करना पड़ता है, देखो हम लोग ऐसा कर सकते हैं। अगर कभी मसले तो बस हम लोग जरूर शेयर करने का वीडियो। तो बस हमें ये वाला तक फिट करके आप लोगों को दिखाएगा, ये चलता है नहीं चलता है HDMI। लग गया, ये वाला है। अभी मैं ये चला के दिखाएगा आपको, ये आप लोगों को दिखाने के लिए मैं वीडियो कर रहा है। ये है छोटा वाला टीवी, देखो बाद में फुल फिट करेगा। अभी अभी नहीं करेगा, अभी थोड़ा चेक करने का। ये है HDMI, ये वाला पुट करा था, HDMI काम नहीं कर रहा था। अभी मैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाह।
तो गाइस देखो अल्हम्दुलिल्लाह HDMI काम ओके हो गया। देखो ये अभी CD भी हो CD भी वो बाहर आ गया। ये CD भी बाहर आया। देखो गाइस ये हमारा केबल थोड़ा ख़राब है। देखो ये जो पहला HDMI था वो पूरा बिल्कुल बिल्कुल ख़राब हो गया। देखो ये अंदर से पूरा ख़राब हो गया। ये नज़र आता है आपको, ये पूरा जल गया, पूरा अंदर से जल गया। ये कैसे लगाया, कितना मुश्किल से लगाया ये हमको मालूम है। ये आप लोग भी खुलेगा तो मालूम पड़ेगा। लगा सकता है, नो प्रॉब्लम, इजी है। तो इधर का ये लगाने के लिए, ये HDMI पूरा लगाने के लिए 20 रियाल है, 20 रियाल ये। तो पैसा भी ये ज़्यादा लिया, टाइम भी ये ज़्यादा लगा, ये बहुत मुश्किल मुश्किल भी हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह फिर भी ये हो गया अल्हम्दुलिल्लाह, आप लोगों को दुआ से, दुआ का बरकत से। तो हमारा ओके हो गया। तो फिर मैं वो करेगा, पूरा फिट करेगा। ये पूरा फिट करने के बाद में मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। ये भी वो कैसे फिट करता है मैं आप लोगों को दिखाएगा। ये भी बहुत मुश्किल है। जो ढक्कन मक्कन है ये पूरा ये देख देख के लगाना पड़ेगा। बस ये लग गया। अभी इस साइड का लगाने का, ये साइड भी वैसा। ये ऊपर का साइड लगाने का पहला, ऊपर का साइड लगाने के बाद में ये वाला लगाने का। एक फूल क्या का साथ देखना। तो गाइस अब लोग भी देखो ऐसा, अगर कुछ सीखने का मिला तो लाइक एंड शेयर करो, कमेंट करो, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करो, कमेंट करो। कुछ सीखने का मिला तो, अगर नहीं मिला तो सीखने का कुछ नहीं मिला तो फिर भी वो मेरे को कुछ कमेंट करके जाओ। अगर किधर भी गलती हुआ, किधर भी गलती नहीं हुआ, गलती होएगा तो मैं वो सुधरने के लिए कोशिश करेगा। देखो गाइस तो गाइस वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट करके शेयर कर, कमेंट करके मेरे को बताने का। ओके गाइस, ओके, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ओके गाइस, नेक्स्ट वीडियो के लिए इंतज़ार करो। मैं ऐसा वीडियो बनाता रहता हूँ आप लोगों के लिए।
ओके गाइस, अस्सलाम वालेकुम।